वृंदावन के नीम के पेड़ के नीचे राधा और कृष्ण बैठकर बंसुरी की मधुर धुन सुन रहे थे। कृष्ण की बांसुरी से निकली हर सुर राधा के दिल को छू जाती थी। राधा मुस्कुराकर बोली, कन्हैया तुम्हारी बांसुरी तो जादू करती है। कृष्ण हंसकर बोले, राधे जादू तो तुम्हारी मुस्कान में है। उस पल पूरा वृंदावन खिल उठा, जैसे प्रेम ने हर फूल को रंग दे दिया हो।